क्या प्रॉब्लम होता था आपको और एक बार एक्सप्लेन कर दीजिए, बताइए। सर्वाइकल वाला पेन था, तो गर्दन से पूरा कंधे तक जाता था दोनों तरफ। बहुत ज़्यादा पेन था। मैम कितने सालों से थी ये दिक्कत? ये कई साल हो गए, काफ़ी साल हो गया हमको। काफ़ी सालों से? काफ़ी सालों से। क्या क्या प्रॉब्लम होती थी एक बार बताएंगे? कभी भी गर्दन वाले दर्द, पूरा सर घूमने लग जाता था, सर में दर्द था, और ये दोनों कंधों में बहुत पेन था। अच्छा, मेरे पास आपके यहाँ 4 या 5 सेशन हुए हैं यहाँ पे। हाँ। तो कैसा फील कर रही हैं पहले काफ़ी से? बेटर है। पहले से ठीक है? काफ़ी बेटर है। मतलब अब वो वाला पेन तो नहीं हो रहा ना? नहीं, स्टेबल फर्स्ट है आप? हाँ,